अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। चलो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। जिस बार ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दे। जैसा कि पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि हमने जो से पैरट हमने ऊपर रख दिए थे और जो से खरगोश ऊपर जाने की वजह से कमज़ोर बहुत हो गए थे, इस करके फिर हमने खरगोश नीचे रख दिए। और आपको खरगोश दिखाते हैं। खरगोश के लिए घास देते सबसे पहले, और उसके बाद हम आपको पैर दिखाते हैं यार, और फिश का आपको दिखाते हैं। सर खुराक रख देते हैं फिश को। और पैरट हमारे थोड़े से पैर ऊपर कर दिए हमने, 2-3 जोड़े। बाकी हमने हमारे तोती जो सी बच्चे देने वाली है सारे, जो से नीचे हमारे पड़े सारे बच्चे देने वाले हैं। और जो से ऊपर हमारी वो अभी रखे वैसे ही रखे हैं, 1-2 दिन तक रखेंगे, रख दिए। बाकी जो से अंडे देंगे, बच्चे जब निकलेंगे उसके बाद फिर ब्रीडिंग के बाद हम देंगे ऊपर। तो आपको हम सबसे पहले हम घास लेते हैं और खरगोशों को घास दे के उसके बाद फिर आपको पैर दिखाते ऊपर लगे। और सर रैबिट का केस है, वही हमने पैर के लिए रख दिया अब, क्योंकि पैर जो सा रैबिट का नया बनाएंगे इंशाल्लाह। और हमने 1-2 दिन तक और जानवर लेके आने को भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। यार खरगोश हम तो फिश के पास आ गए। फिश को दाना पानी के बाद हमारी फिश यार एक बच्चे देखे, उनके बच्चे सारे मर गए। आपको बताया कि एक बच्चा हमारा बच्चा बचा है हमारा, देख सकते हैं आप, ये एक बच्चा। बाकी हमारे माशाल्लाह बिल्कुल ठीक बच्चे हैं यार। और क्यूरम हमने इस करके रखा है, क्यूरम यार एक जो है मुकम्मल करना है, तो मुकम्मल तो हो गया। इसके अंदर पार्टीशन करके ना हमने बच्चे अंदर रखने हैं इंशाल्लाह। उसके एक साइड पे जैसे कल हमने फॉर्म लगाया था, उस तरह के शीशे लगा के इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे वो जब लगाएंगे हम। तो वो उसके बाद इसलिए करना कि बच्चे एक साइड पे हो जो बड़े खा ना सके। वैसे इनको छोड़ के देखा है बच्चों के बड़ों में, तो बच्चे जो से बड़े खा नहीं रहे, बच्चे कुछ भी नहीं कह रहे। बच्चे माशाल्लाह बिल्कुल महफूज है यार। इनको खुराक भी दी और पत्थर इनका बाहर निकाला है अभी। ये पत्थर इनका जब निकालेंगे आप डालेंगे क्यूरम, इंशाल्लाह 1-2 दिन तक हमारा तैयार हो जाएगा। वो आपको इंशाल्लाह पूरा ब्लॉग दिखाएंगे। और जब क्यूरम तैयार होगा हमारा, ये बच्चे को भी खुराक मिल गई यार, क्योंकि ज़्यादा जो 1 दिन के बच्चे हैं उनको हमने सिर्फ 1-2 दिन बाद खुराक देनी है। हमारे बच्चे 2 दिन का हो गया माशाल्लाह, हमने इनको खुराक दे दी यार। माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है हमारे यार बच्चे, अभी दिया हमारे पास टोटल माशाल्लाह 11 हो गया हमारे पास। 10 इधर है माशाल्लाह, बिल्कुल बहुत प्यारी ग्रोथ जा रही है यार इनकी प्यारी माशाल्लाह। ये आपको बताया कि हमारे कुरान में जैसे एक बन गया। जैसे कल हमने पार्टीशन की थी ना, इंशाल्लाह 1 दिन तक हम इधर फोन लगाएंगे शीशा, जिससे अंदर से इधर बच्चे होंगे सारे और इधर बड़ी होगी इंशाल्लाह। नीचे बजरी लेके आएंगे और पंप आपको दिखाया था जैसे हमने कल बनाया था, वो आपको वो हम इंशाल्लाह हमारा पंप लगेगा। इधर सामने के इधर सारी इधर फुल ना इंतजाम हो गया, ताकि पानी तो पहले भी लीक होता था, पानी अब बिल्कुल ठीक है यार। इनको 1-2 दिन तक इंशाल्लाह शिफ्ट कर देंगे हम इधर। तो देख सकते हैं हम खुद पैर के खुडे में आ चुके हैं। देखें अंदर का हमने बाहर जाली लगा दी, जिसमें जाली के छोटे मेरे जाली लगा दी यार। ये पंखा लगाया यार, इसके नीचे लगा था। ये बड़ा आपको सकता हूँ, ये खाने पीने के इंतजाम इधर सारा इनका देख सकते हैं। माशाल्लाह कितने पैर खुडे लगे हैं यार इनके अंदर। माशाल्लाह अभी 4 छोड़े हमने, 5 तकरीबन, हाँ जी 5 छोड़े, बाकी हमने अब तो छांडे में आई है। वो जब अंडे देगी उसके बाद फिर आपको वो भी ऊपर लेके आएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। देख सकते हो पूरा पंखे का इंतजाम है यार। पंखा ऊपर चढ़ा, नीचे मिट्टी के ऊपर बहुत ज़्यादा खेलते हैं जब पानी को देखिए यार। नीचे मिट्टी की मिट्टी देखिए हमने उखाड़ी नहीं थी, मिट्टी में यार पूरा इंजॉय करते हैं ये पिंग के लिए पिंग यार बनाई है, देख सकते हैं आप। जिस तरह मर्जी खेलें यार पिंग के अंदर, इनके कुछ चेक करते हैं यार अंदर से। अभी तो यार कोई नहीं है यार, लोग बच्चे देख लो तो सारे में अंडे शायद दे दिए यार। अभी तक यार कोई अंडा नहीं दिया है, देखते हैं यार। देखो नीचे बोर्ड जो सा वो अंडा नहीं दिया अभी तक, देख सकते हैं आप। अंडे कब देंगी? देखें उनका खुराक देखते हैं, कीड़ी तो नहीं इसके अंदर यार, कीड़ी तो कोई नहीं है। पानी भी ठीक है इनका, चाक वगैरह हर चीज़ पड़ रही है नीचे के साथ। वीडियो को एंड करते हैं। जिसने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दे। अगले वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह। खुदा हाफ़िज़।